अब क्या है, शटरिंग खोलने की लोगों को बहुत जल्दी होती है, लेकिन आपको पहले ये देखना पड़ेगा कि शटरिंग खोलने के बाद क्या आप उसकी प्रॉपर क्यूरिंग कर पा रहे हैं, क्या प्रॉपर तरीके से आप उसके अंदर गनी बैग्स वगैरह लगा पा रहे हैं। अब क्यूरिंग का मतलब ये नहीं है कि सुबह शाम जाके थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर दिया, क्यूरिंग हमारी कंप्लीट हो गई। क्यूरिंग का मतलब ये होता है कि 15 से 25 डिग्री सेल्सियस आपको मेंटेन रखना है टेम्परेचर को। और लगता है कि वाटर स्प्रिंकल इतना हम कर नहीं पाएंगे या इतना गनी बैग्स नहीं लगा पाएंगे, तो उस कंडीशन में आपको क्यूरिंग कंपाउंड यूज़ करना पड़ेगा। और आप क्यूरिंग कंपाउंड भी अगर आप यूज़ नहीं कर सकते हैं तब उस कंडीशन में आप क्या है कि शटरिंग को ही थोड़ा देर से खोलो। आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि शटरिंग के अंदर ये प्लास्टिक लगा हुआ है, तो ये भी सेम उसी तरह से काम करेगा, पानी को इवेपोरेट बाहर होने नहीं देगा, सेम क्यूरिंग कंपाउंड की तरह।